जय श्री राम, जय जय सीताराम। आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। साज समय सानंद नृप गयो कैकेयी गे, कौन निठुरता निकट किए, जनुधर देह स्नेह सियावर रामचंद्र की जय। संध्या के समय राजा दशरथ आनंद के साथ कैकेयी के महल में गए। मानो साक्षात स्नेही शरीर धारण कर निष्ठुरता के पास गया हो। कूप भवन सुन सकुच ओराओ, भयो बस अगहुड़ परई न पाओ। सुरपति बसहि बाह बल जाके, नरपति सकल रहहि रुख ताके। कोप भवन का नाम सुनकर राजा सहम गए। डर के मारे उनका पांव आगे को नहीं पड़ता है। स्वयं देवराज इंद्र जिनकी भुजाओं के बल पर बसता है और संपूर्ण राजा लोग जिनका रुख देखते रहते हैं। सो सुनती रिस गयो सुखाई, देख्यो काम प्रताप बड़ाई। सूल कुलिस यस अगव निहारे, ते रतिनाथ सुमन सर मारे। वही राजा दशरथ स्त्री का क्रोध सुनकर सूख गए। कामदेव का प्रताप और महिमा तो देखिए, जो त्रिशूल वज्र और तलवार आदि की चोट अपने अंगों पर सहने वाले हैं, वे रतिनाथ कामदेव के पुष्प बाण से मारे गए। सभय नरेश प्रिया पहि गय हो, देखि दशा दुख दारुण भय हो। भूमि शयन पटु मोट पुराना, दिए डारी तन भूषण नाना। राजा डरते डरते अपनी प्यारी कैकेयी के पास गए। उनकी दशा देखकर उन्हें बड़ा ही दुख हुआ। कैकेयी जमीन पर पड़ी हैं, पुराना मोटा कपड़ा पहने हुए हैं, शरीर के नाना आभूषणों को उतार कर फेंक दिया है। कुसमित कसिकु बेसता भाभी, अन यही बात सूच जन भाभी। जाय निकट नृप कह मृदुबानी, प्राण प्रिया के ही हे तुरिसानी। उस दुर्बुद्धि कैकेयी को यह कुबेस्ता बुरा बेस कैसी फब रही है, मानो भाभी विधवापन की सूचना दे रहा हो। राजा उसके पास जाकर कोमल बाड़ी से बोले, हे प्राण प्रिय, किस लिए रिसाई हो। केहि हे तुरानी रिसानी, पर सत पानी पतहि नेवारहि। मानव सरोष भुअंग भामिन, विषम भांति निहारहि। दोहु बासना रस नादसन, बर मरम ठाहरु देखहि। तुलसी नृपत भव भौतव्यता, बस काम कौतुक लेखहि। हे रानी, किस लिए रूठी हो। यह कहकर राजा उसे हाथ से स्पर्श करते हैं तो वह उनके हाथ को हटा देती हैं और ऐसे देखती हैं मानो क्रोध में भरी हुई नागिन क्रूर दृष्टि से देख रही हो। दो वासनाएं उस पर नागिन की दो जीभें हैं और दोनों वरदान दांत है। वह काटने के लिए मर्म स्थान देख रही है। तुलसीदास जी कहते हैं कि राजा दशरथ होनहार के बस के होकर इसे क्रीड़ा ही समझ रहे हैं। सुमुख सुलोचन पिकबचनी, बार बार कहु राव। गजगामिन निज कोप करे, कारण मोहि सुनाओ। उमापति महादेव की जय। बार बार राजा कह रहे हैं, हे सुमुखी, हे सुलोचनी, हे कोकिल बहनी,
हे गजगामिनी, मुझे अपने क्रोध का कारण तो सुनाओ। अनहित तोर प्रिया केहि कीना, केहि दुई सिर केहि जमु चहलीना। कहु केहि रंग कहि करऊ नरेशु, कहु केहि नृपहि कि निकारहु देवसु। हे प्रिय, किसने तेरा अनिष्ट किया है? किसके दो सिर हैं? यमराज किसको लेना चाहते हैं? का किस मंगल कंगाल को राजा कर दूं, या किस राजा को देश से निकाल दूं? सकहूँ तोर यरियस अमरो मारी, काह कीट बपुरे नर नारी। जानि से मोर स्वभाव बरोरु, मनु तो आनन चंद चकोरु। तेरा शत्रु अमर भी हो तो मैं उसे भी मार सकता हूँ। बेचारे कीड़े मकोड़े सरीखे नर नारी तो चीज ही क्या है? हे सुंदरी, तू तो मेरा स्वभाव जानती ही है कि मेरा मन सदा तेरे मुख रूपी चंद्रमा का चकोर है। प्रिया प्राण सुत सरबस मोरे, परिजन प्रजा सकल बस तोरे। जो कछु कहु कपट कर तोहि, भामिन राम सपत सत मोहि। हे प्रिय, मेरी प्रजा कुटुंबी सर्वस्व पुत्र, यहाँ तक कि मेरे प्राण भी, ये सब तेरे बस में हैं। यदि मैं तुझसे कुछ कपट करके कहता हूँ तो हे भामिनी, मुझे 100 बार राम की सौगंध है। बिहसी माग मन भावती बाता, भूषण सजहि मनोहर गाता। घरी कुघरी समुझ जिए देखो, बेग प्रिया परिहरहि कुबेसु। तू हंसकर अपनी मनचाही बात मांग ले और अपने मनोहर अंगों को आभूषणों से सजाकर बेमौका तो मन में विचार कर देख। हे प्रिय, जल्दी इस बुरे बेश को त्याग दे। यह सुनी मन गुण सपथ बड़े, बिहस उठी मति मंद। भूषण सजत बिलोक मृगु, मनहु किरातिन फंद। उमापति महादेव की जय। यह सुनकर और मन में राम जी की बड़ी सौगंध को विचार कर मंद बुद्धि कैकेयी हंसती हुई उठी और गहने पहनने लगी, मानो कोई भीलनी मृग को देखकर फंदा तैयार कर रही हो। पुनि कह राहु सुहृदय जिए जानी, प्रेम पुलक मृदु मंजुल बानी। भामिन भयहु तोर मन भावा, घर घर नगर आनंद बधावा। अपने जी में कैकेयी को सुहृदय जानकर राजा दशरथ जी प्रेम से पुलकित होकर कोमल और सुंदर बाणी से फिर बोले, हे भामिनी, तेरा मन चीता हो गया। नगर में घर घर आनंद के बधावे बज रहे हैं। राम ही देव काल जुबराजू, सजहि सुलोचन मंगल साजू। दलिक उठो सुनि हृदय कठोरू, जनु छुई गयो पाक बर तोरू। मैं कल ही राम को युवराज पद दे रहा हूँ, इसलिए हे सुनैनी, तू मंगल सास सज। यह सुनते ही उनका कठोर हृदय दलक उठा, मानो पका हुआ बाल तोड़ छू गया हो। ऐसहु भी पीर बिहसत ही गोई, चोर नार जिमि प्रगट न होई। लखन भूप कपट चतुराई, कोट कुटिल मन गुरु पढ़ाई। ऐसी भारी पीड़ा को भी उसने हंसकर छिपा लिया, जैसे चोर की स्त्री प्रकट होकर नहीं रोती। राजा उसकी कपट चतुराई को नहीं लख रहा है, क्योंकि वह करोड़ों कुटिलों की शिरोमणि गुरु मंथरा की पढ़ाई हुई है।
यद्यपि नीत निपुण नर नाहु, नारी चहित जल निधियो गाहु। कपट स्नेहु बड़ाई बहोरी, बोली बिहस नयन मुँह मोरी। यद्यपि राजा नीति में निपुण है, परंतु त्रिया चरित्र अथवा समुद्र है, फिर वह कपट युक्त प्रेम बढ़ाकर नेत्र और मुंह मोड़कर हंसती हुई बोली, मागु मागु पै कहूँ पिए, कब हुन दे हुन लेहु। देन कहो बरदान दुई, तेउ पावत संदे। सियाबरे रामचंद्र की जय। हे प्रियतम, आप मांग मांग तो कहा करते हैं, पर देते लेते कभी कुछ भी नहीं। आपने तो 2 वरदान देने को कहा था, उनके भी मिलने में संदेह है। जान्यो मरम राव हसी कहीं, तुम्हीं को हाब परम प्रिय यहीं। थाती राखी न मांग्यो काऊ, बिसर गयो मोहि भोर स्वभाव। राजा ने हंसकर कहा कि अब मैं तुम्हारा मर्म समझा। मान करना तुम्हें परम प्रिय है। तुमने उन बरों को थाती अर्थात धरोहर रखकर फिर कभी मांगा ही नहीं, और मेरा भूलने का स्वभाव होने से मुझे भी वह प्रसंग याद ही नहीं रहा। झूठो हम ही न दोष जान देहु, दुई के चारि मांगे मुकले हो। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न जाए। मुझे झूठ मूठ दोष मत दो, चाहे 2 के बदले 4 मांग लो। रघुकुल में सदा यही रीत चली आई है कि प्राण भले ही चले जाएं, पर बचन नहीं जाता। नहीं असत्य सम पातक पूंजा, गिरि सम होहि की कोटिक गुंजा। सत्य मूल फसब सुकृत सुहाए, वेद पुराण विदित मनु भाए। असत्य के समान पापों का समूह भी नहीं, क्या करोड़ों घुच्चियाँ मिलाकर भी कहीं पहाड़ समान हो सकता है। सत्य ही समस्त उत्तम सुकृत्यों की जड़ है। यह बात वेद पुराणों में प्रसिद्ध है, और मुनि जी के भी यही कहा करते हैं। तेहि पर राम शपथ कर आई, सुकृत स्नेह अवध रघुराई। बात दृढ़ाय कुमत हसी बोली, कुमत कुबिहग कुलाह जनु खेली। उस पर मेरे द्वारा श्री राम जी की शपथ करने में आ गई, मुँह से निकल पड़ी, श्री रंगनाथ जी मेरे सुकृत पुण्य और स्नेह की सीमा हैं। इस प्रकार बात पक्की करा के दुर्बुद्धि कैकेयी हंसकर बोली, मानो उसने कुमत बुरे विचार रूपी दुष्ट पक्षी को छोड़ने के लिए उसकी कुल्हाड़ी आँखों पर की टोपी खोल दी। भूप मनोरथ सुभग बनु, सुख सुबिहंग समाज। भिल्लन जिम छाड़न चाहते, बचन भयंकर बाज। उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय, सियावर रामचंद्र की जय।